इसको आप जानते ही होंगे, ये पुरानी वीडियो में भी था। ये अपना बेटा है मेरा छोटा वाला। हंसे यार। तो लो जी, ये हो गया हमारा एग्जॉस्ट डिसेंबल। अब ये बिना एग्जॉस्ट के है। तो अब ये गाड़ी का ना आधा फ्लो फ्री हो चुका है। ठीक है, तो ये हो गई आपकी बिना किसी एग्जॉस्ट के। अब इसमें मफलर लगाते हैं, हमारे पास पड़े हैं 2 M4 के मफलर हैं, एक छोटा एक बड़ा। तो बस एक नॉर्मली फिट करके दिखा जा रहा, बंद करके।